नीले नीले समंदर के अंदर कोरल किंगडम में मीरा नाम की एक प्यारी सी जलपरी रहती थी। मीरा के लंबे चमचमाते बाल और उसकी पूंछ इंद्रधनुष जैसी झिलमिलाती थी, लेकिन मीरा बाकी जलपरियों से अलग थी। जब बाकी जलपरियां मोती इकट्ठा करतीं और गाने गातीं, मीरा समंदर के रहस्यों को खोजने में लगी रहती। एक दिन मीरा समंदर के उस कोने तक पहुंच गई जहां पानी गहरा और रहस्यमय था। वहां उसने एक सुनहरा शंख देखा जो हल्का सा चमक रहा था। जैसे ही मीरा ने शंख उठाया, वह मीठी और सुरमई आवाज में बोला, हेलो नन्ही जलपरी, मैं हूँ जादुई शंख। मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी कर सकता हूँ, लेकिन याद रखना, अपनी इच्छा सोच समझ कर मांगना। मीरा की आंखें चमक उठीं। उसने हमेशा लहरों के ऊपर की दुनिया देखने का सपना देखा था। बिना कुछ सोचे उसने कहा, मैं इंसानों की दुनिया देखना चाहती हूँ। शंख तेजी से चमका और बोला, तुम्हारी इच्छा पूरी हो गई, लेकिन याद रखना, चांद की रोशनी खत्म होने से पहले वापस लौटना, नहीं तो तुम्हारी आवाज हमेशा के लिए चली जाएगी। पल भर में मीरा की पूंछ अब 2 पैरों में बदल गई थी। वह धीरे धीरे रेत पर चलने लगी और सूरज की गर्मी और नरम रेत को महसूस करने लगी। पास ही कुछ बच्चे खेल रहे थे। उन्होंने मीरा को देखा और पास आ गए। हाय, तुम यहाँ नई हो? एक घुंघराले बालों वाली लड़की ने पूछा। मीरा ने धीरे से सिर हिलाया, लेकिन बच्चों ने उसे अपनाया जैसे वह उनकी पुरानी दोस्त हो। वे खेलते रहे, कहानियां सुनते सुनाते रहे। जैसे जैसे सूरज डूबा, मीरा को याद आया कि उसे वापस लौटना होगा, लेकिन वह अपने नए दोस्तों को छोड़ना नहीं चाहती थी। भारी मन से उसने उन्हें अलविदा कहा और समंदर की ओर दौड़ पड़ी। जादुई शंख फिर से दिखाई दिया। क्या तुम्हें अपनी इच्छा पसंद आई मीरा? जादुई शंख ने पूछा। हाँ, मीरा ने कहा, लेकिन मैंने कुछ सीखा। इंसानों की दुनिया खूबसूरत है, लेकिन मेरा दिल समंदर में ही बसता है। शंख ने फिर से चमकते हुए मीरा के पैरों को उसकी झिलमिलाती पूंछ में बदल दिया। मीरा समंदर में गोता लगाते हुए वापस लौट आई। उसके दिल में ढेरों यादें थीं। उस दिन के बाद मीरा ने कोरल किंगडम की बाकी जलपरियों को इंसानों की दुनिया की कहानियां सुनाई, और जब भी उसने जादुई शंख को देखा, वह मुस्कुरा उठी। अगर आपको मीरा की ये जादुई कहानी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी और कहानियों के लिए हमें फॉलो करना न भूलें।